संबलपुर जिला बामरा रेलवे स्टेशन विपुल परिमाणर कफ सिरप जबत घटना संपृक्त 4 जन को गिरफ्त कर हावड़ा अहमदाबाद सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन ने कफ सिरप आनी बस रे बुर्ला जावाक अपेक्षा करथिबा बेले ए 4 जन को गिरफ्त कर कुचिंडा एवं बामरा अबकारी विभाग एवं आरपीएफ बामरा रेलवे स्टेशन में चढ़ाऊ कर गिरफ्त करने सहित 945 बोतल कफ सिरप जबत कर गिरफ अभियुक्त माने हेले बुर्ला समलेश्वरी नगर श्रीधर पंछी बिहार टूना जाल गजेन्द्र पंछी बिहार एवं सोनू सासनी यह सब जगार अनेक गुड़िए व्यक्ति वर्तमान कफ सिरप जबत घटन गिरफ होइछन्ति।